तो रेंज को बंद करेंगे, उसके बाद हम सेक्शन लाइन और इसमें चेक करेंगे कि गैस है कि नहीं है। हाँ कोई दिक्कत नहीं है पाइप। काट, इसको यहाँ से काट दो। सबसे पहले सेक्शन लाइन को काटेंगे, सॉरी चार्जिंग लाइन को, जो जिससे हम गैस चार्ज करते हैं। देखिए यहाँ पर से बिल्कुल भी गैस नहीं आई है बाहर में, ठीक है। वो हम गैस निकालने के लिए इसको यहाँ पर से काटेंगे, फिल्टर के बैक साइड में जो पाइप लगा होता है। आराम आराम से बोलते जाएगी, ये